चेन खींचने से क्या होता है? अबे चैन खींचने से ट्रेन रुक जाती है और टीटी बहुत मारता है। अच्छा तो तू ऐसा कर, चेन खींच दे, मैं तुझे 1000 रुपए दूंगी। ऐसा तू खींच दे, मैं दे दूंगा तुझे 1000 रुपए। चल पैसे जमा कर दे फिर। 1000 रुपए। तुम में से चैन किसने खींची है? टीटी से इसने खींची है। क्यों बे, तूने चैन खींची है? हाँ टीटी साहब मैंने खींची है चैन। क्यों खींची है? अरे मैंने चैन इसलिए खींची। बेटा मेरी वीडियो को ऊपर मत करना, आज तुम्हारे घर खुशखबरी आएगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जाते जाते कमेंट में जय मां लक्ष्मी। इन दोनों ने मेरे पैसे लूट लिए, इसके पर्स में 1000 रुपए लगे हैं। क्यों बे, इसके पैसे लूट रहे हो? तुम्हें शर्म नहीं आ रही? इसके पैसे वापस करो। दे रही हूँ टीटी, तो दे रही हूँ, लो। चला और तुम पे पेनल्टी लगेगी, आओ दो।